ये देखिए पेड़ों पे कैसे बर्फ़ जमी हुई है और कितना ब्यूटीफुल सीन हो रहा है यहाँ। ये देखिए जहाँ दूर दूर तक देखोगे तो पेड़ों पे बर्फ़ ऐसे चमक गई है जैसे हीरे लगे। बहुत सुंदर दृश्य, बहुत ही सुंदर दृश्य। ये देखिए, ये देखिए हर पेड़ पे दूर दूर तक जहाँ जहाँ देखोगे हर पेड़ पे आपको यही नज़र आएगा। मैं तो अपनी गाड़ी पार्क करके यहाँ पर मज़ा ले रहा हूँ इस बर्फ़ का। ये वाला फिनोमेना ज़्यादा नहीं, बहुत ही कम देखने को मिलता है, बट आप देखो दूर दूर तक जहाँ भी देखोगे आपको बस यही नज़र आएगा। ब्यूटीफुल।